ये भजन शदोदा रोड की सूरत हाल है। ये आप देख सकते हैं पानी का बहाव काफ़ी तेज़ हो रहा है। अल्लाह ही खैर करे। पानी का बहाव इस वक्त बहुत तेज़ है, ये आप देख सकते हैं। ये लोगों की मदद की जा रही है, जो लोग पानी में फंसे हुए हैं, औरतें या मदद उनको निकाल के दूसरी जगह शिफ्ट किया जा रहा है।